देखियो कितनी तेज काटा है। फिर क्या दे रहे हो? मत लो अब रहने दो, मत लो ऐसा, बिल्कुल मत लो, वापस कर दो ऐसा पिंजरा में। काट ऐसे गुस्सा मत हुआ कर दे। क्यों इतनी गुस्सा हुई है? पूरी खा ले। ले। अभी सफाई करी है, अंदर ज़्यादा देर नहीं हुई है, चलो